आपणक पिला जदि स्नोर करुच्ची आपण देखंतु जे कौन कौन से करुच्ची एक्जाक्टली पार्टी बंद करिकी स्नोर करुच्ची बा पार्टी खोलिकी स्नोर करुच्ची एवं जदि से बेसी स्नोर करुच्ची पार्टी खोला करिकी रहुची राति रे सेथु उठी भी पड़ुची तो आपण को डाक्तर देखेबा निहाती दरकार एवं से मांसटा को बाहर करदेबा उचित। किंतु जदि सलाइन नाजल ड्रॉप पकेबे साइड करिकी पिलाटा को टिके सोएबे जदि ए सब कला परे भी सी स्नोर करुच्ची ताहले डाक्तर पाखକୁ नेबे से एक्सरे टे करिकी देखिबे जे सतरे वन सिंपल एक्सरे इज मोर देन एनफ जे एडिनॉइड्स टा बढ़ी कि नहीं। जदि पिलाटी बड़ अच्छी एवं तथापि तार स्नोरिंग होछि आमे समटाइम्स आमे वेट करूँ कहीं इट रिग्रेसेस 14 to 16 इयर्स रे रिग्रेस करे बट बहुत छोट छुआ बहुत स्नोर करुच्ची एडिनॉइड फेसेस अच्छी इन दैट केस वी शुड नॉट वेट बिकॉज तार राति रे स्नोर करुच्ची आका चाका होकर उठी पड़ुची तो ऑक्सीजनेशन टू द ब्रेन इज डिक्रीज्ड सो इट द फिजियोलॉजिकल कॉम्प्रोमाइजेशन of his intellectual activities may be there in that condition आमे आदौ वेट करूँ ना।